को बनाने का तरीका बहुत आसान है। आपने करना ये है कि आप दरमियानी आंच पर पैन चूल्हे पर रखें और इसमें 1 से 1.5 गिलास पानी डाल दें, यानी 1.5 गिलास पानी आप पैन में डाल दें और इसमें आप 2 चम्मच के बराबर अलसी के बीज डालें और मिक्स करें और इन्हें पकने दें। ये अलसी के बीज मैंने डाल दिए हैं पानी में और इन्हें पकाएं। आप दरमियानी आंच रखनी है, हल्की नहीं रखनी और तेज भी नहीं रखनी। ये देखें अलसी के बीज अच्छी तरह पक रहे हैं। जब पानी 1 कप रह जाए, यानी पक कर 1 कप रह जाए और हल्का सा गाढ़ा भी हो जाए तो चूल्हा बंद कर दें और पानी छान कर कप में निकाल लें। ये देखें पानी थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा और 1 कप रह जाएगा तो फिर मैं छान कर कप में निकाल लूंगी। ये पानी मैंने इसमें निकाल लिया है। फिर आधा टुकड़ा नींबू का इसमें निचोड़ दें